dear students, so today in this video I am going to tell you about the focus of a convex mirror and the rules regarding the image formation of the convex mirror by convex mirror and the image formation by the convex mirror when we put the object in front of the mirror at different positions. Okay, so we will discuss one by one all these. So at first let me tell you about the focus of convex mirror. What do we call it? Okay, focus of convex mirror. Okay, so let me define it. When the rays parallel to the principal axis incident on the surface of convex mirror gets diverged, and when the diverged rays produce back, they seem to be meeting at a common point behind the mirror. This common point is called the focus of the convex mirror. Now what does this mean? Let me draw the ray diagram for this. Okay, let me draw the convex mirror first. Let's say this is the convex mirror. Convex mirror having the bulge side. This is the bulge side, which is reflecting when the, and the inner side will be polished here. So let me polish the inner side here. This side is polished. Okay, and in, you are knowing in between there is pole. Okay, let me draw the line. This line will be called principal axis. This is pole. Okay, so what will the focus, center of curvature, let me draw the complete sphere here. If you, I draw the complete sphere, so the midpoint will be called the center of curvature. This midpoint will be called the center of curvature, means C. Okay, and the midpoint of pole P and center of curvature, this midpoint will be known as the focus. Let me draw it here. Okay, now let me define the focus of the convex mirror. Okay, according to the definition, when the rays parallel to the principal axis, means is a koi bhi ray jab principal axis ke parallel incident hoti hai. Okay, jab koi bhi rays principal axis ke parallel aise incident hogi to kya hogi, on the surface of the convex mirror gets diverged. To yahan se kya ho jaye, kya ho jata hai, isme diversion ho jata hai. Kya ho jata hai, aise diverge, aise nikal jati hai bahar ko, ye nikal gayi ray. Okay, एंड वेन द डाइवर्ज रे प्रोड्यूस बैक, और जब ये डाइवर्ज रे जो आपके इधर को रे निकल गई, इसको हम पीछे को मिलाते हैं, ये ऐसे पीछे को मिलाएंगे, है ना, दे सीम टू बी मीटिंग एट अ कॉमन पॉइंट. तो एक पॉइंट पर मिलती हुई दिखेगी आपको, ये ऐसे इस पॉइंट पर मिलती हुई दिखेगी. कोई भी पैरेलल रे, यहाँ से भी एक पैरेलल रे, ये भी डाइवर्ज हो जाएगी, ये भी सीधे ऐसे मीटिंग पॉइंट, इसका एक कॉमन पॉइंट पर मीट होगी. ओके, तो इसको भी हम पीछे को जब मिलाते हैं तो इट इज़ गोइंग लाइक दिस, ये ये ये. तो दे आर जस्ट सीम टू बी मीटिंग एट अ कॉमन पॉइंट. ऐसा लगता है कि किसी किसी पॉइंट पे मिल रही है. ओके, एक एक रे और ले सकते हैं हम यहाँ से, लेट से दिस, ये भी आपकी डाइवर्ज हो जाएगी, ऐसे डाइवर्ज हो जाएगी, सॉरी ये आपकी डाइवर्ज हो जाएगी ऐसे. एंड व्हेन द डाइवर्ज रे, और जब इस डाइवर्ज रे को हम, ये जो डाइवर्ज रे है यहाँ पे, ये वाली, इसको हम प्रोड्यूस बैक करेंगे तो यहाँ पे मिलेगी, ये भी फोकस पे मिलेगी. यस, ये भी आपकी फोकस पे मिलेगी. ओके, सो दिस इज द डेफिनेशन. When the rays parallel to the principal axis के parallel कोई भी ray होती है, incident on the surface of convex mirror gets diverged, and when the diverged ray produce back, they are seem to be meeting at a common point, and this common point is known as the focus of convex mirror. ऐसे आप convex mirror के focus को define करेंगे. Clear हो गया? Very good. Next, rules to draw image for convex mirror. अब convex mirror के image बनाने के लिए कुछ rules हैं. Okay, let me define it in one by one. The rays incidenting parallel to the principal axis gets diverged. जो principal axis के parallel कोई भी rays होगी diverge हो जाती है, and when the diverged ray produce back, they seem to be passing through the focus of convex mirror. तो ऐसे ही वही भी यही हाल है इसमें. जैसे कोई भी ray है, ये principal axis है, ये आपका pole है ना, ये आपका यहाँ पर क्या होता है, आपका focus होता है, this is center of curvature. Okay, जब कोई भी rays अगर पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के, ये प्रिंसिपल एक्सिस पैरेलल कोई रे इंसिडेंट होती है, तो कॉन्वेक्स मिरर, अंदर को इसमें वो कर देता हूँ मैं, तो कॉन्वेक्स मिरर के जो कॉन्वेक्स इसको क्या कर देता है, बाहर को फेंक देता है, मीन्स डाइवर्ज कर देता है, ये डाइवर्ज करेगा. ओके, एंड व्हेन द डाइवर्ज रे प्रोड्यूस बैक, और जब इस डाइवर्ज रे को हम प्रोड्यूस बैक करेंगे, पीछे को मिलाएंगे, तो दे सीम टू बी मीटिंग एट अ कॉमन पॉइंट, ये सीधे दे सीम टू बी गोइंग थ्रू फोकस. ऐसा लगता है कि ये रेज जो है कहाँ से जा रही, सीधे कहाँ से आ रही है, फोकस से होती हुई आ रही है. ओके, द इंसिडेंटिंग रेज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस गेट्स डाइवर्स व्हेन द डाइवर्स रेज
प्रोड्यूस बैक दे सीम टू बी पासिंग थ्रू द फोकस ऑफ द कॉन्वेक्स. ऐसा लगता है कि ये कॉन्वेक्स मिरर के फोकस से होती हुई आ रही है. ओके तो ये एक तो पहला लॉ है, इसी का उल्टा होगा. उल्टे में क्या होगा दूसरे लॉ में, व्हेन अ रे ऑफ लाइट सीम टू बी इंसिडेंट टुवर्ड्स द फोकस. अब एक कॉन्वेक्स में फिर से बनाता हूँ मैं, ये आपका इसमें पोल हो गया है ना, इसमें आपका यहाँ पर फोकस हो जाएगा. दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर. ओके दिस इज सेंटर ऑफ, ये आपका इसमें पॉलिश कर देंगे. अब इसमें भी कोई भी रे ऑफ लाइट अगर ऐसा लग रहा है कि फोकस से होती हुई आ रही है ना, व्हेन अ रे ऑफ लाइट सीम टू बी इंसिडेंटिंग टुवर्ड्स द फोकस, ऐसा लगता है कि कोई रे ऑफ लाइट फोकस की ओर इंसिडेंट हो रही है, मीन्स ये फोकस है, ये ऐसी आ रही है. ये अगर इसको देखो, ये पीछे पीछे करोगे तो सीधे ऐसा लग रहा है कि कहाँ से कहाँ कहाँ की ओर जा रही है, फोकस की ओर जा रही है ना. व्हेन अ रे ऑफ लाइट सीम टू बी इंसिडेंटिंग टुवर्ड्स फोकस, फोकस से अगर इंसिडेंट हो रही है, बिकम्स पैरेलल, क्या हो जाती है, पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर द रिफ्लेक्शन. तो जब रिफ्लेक्शन होगा तो ये क्या हो जाएगी, रे ऑफ लाइट सीधे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल यहाँ को निकल जाएगी. ठीक है तो एक दूसरे के उल्टे हैं, प्रिंसिपल और रिवर्सिबिलिटी भी इसको बोलते हैं, है ना. अगर रे ऑफ लाइट ऐसे चलती हैं तो यू निकल जाती है, ऐसा लगता है कि फोकस से होती आ रही है. अगर रे ऑफ लाइट फोकस की ओर आ रही है तो रिफ्लेक्शन के बाद ऐसे निकल जाती है, इसी को बोलते हैं प्रिंसिपल और रिवर्सिबिलिटी भी बोलते हैं इसको. ठीक है मैंने पिछले कॉनकेव मिरर में इसको आपका डिफाइन भी किया था. क्लियर हो गया, दिस वॉज द सेकेंड रूल. नाउ लेट मी टेल यू द थर्ड रूल. थर्ड रूल, अ रे ऑफ लाइट सीम टू बी इंसिडेंटिंग टूवर्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर. अगर कोई रे ऑफ लाइट है सेंटर ऑफ कर्वेचर की ओर इंसिडेंट हो रही है, सपोज ये कॉन्वेक्स मिरर है अगेन, इसमें फोकस बनाएंगे, दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर. ओके एंड दिस इज फोकस. अगर लगता है कि कोई रे ऑफ लाइट इसमें ये कॉन्वेक्स मिरर में सेंटर ऑफ कर्वेचर की ओर इंसिडेंट हो रही है, इंसिडेंटिंग टूवर्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, ऐसे लगता है आपको कि रे ऑफ लाइट सेंटर ऑफ कर्वेचर की ओर इंसिडेंट हो, सपोज ये आपकी रे ऑफ लाइट है, ये अगर इसको पीछे करोगे आप, पीछे पीछे ये लगेगा कि कहाँ कहाँ की ओर जा रही है, सीधे सेंटर ऑफ कर्वेचर की ओर इंसिडेंट हो रही है. तो जब रिफ्लेक्शन होता है तो रिफ्लेक्शन के बाद ये इसी डायरेक्शन में जैसे आई है ऐसे ही ये ऐसे इंसिडेंट होगी और ऐसे ही वापस भी निकल जाएगी. ओके विल रिफ्लेक्ट इन द सेम डायरेक्शन, ऐसे वापस भी निकल जाते हैं. ओके अ रे ऑफ लाइट सीम टू बी इंसिडेंटिंग टूवर्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ कॉन्वेक्स मिरर, फॉलो द सेम पाथ आफ्टर द रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन के बाद उसी पाथ से होती हुई बाहर को निकल जाती है. सो दीज वर द रूल्स रिगार्डिंग द इमेज फॉर्मेशन बाय द कॉन्वेक्स मिरर. ओके डियर नाउ लेट मी टेल यू अबाउट द रे डायग्राम ऑफ द इमेज फॉर्मेशन बाय कॉन्वेक्स मिरर. ओके लेट मी टेल यू इमेज फॉर्मेशन बाय कॉन्वेक्स मिरर. ऑब्जेक्ट एट एनी पोजिशन फ्रंट ऑफ द मिरर. इसमें पहला आपका कंडीशन है कि ऑब्जेक्ट को आप मिरर के सामने कहीं भी रखो तो इमेज कैसी बनेगी. ये सपोज आपका कॉन्वेक्स मिरर होता है, ठीक है, ये आपका यहाँ पर पोल होता है, पोल से ड्रॉ करेंगे एक लाइन दैट इज प्रिंसिपल एक्सिस, ये हो गया, एंड दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर, दिस इज फोकस. ओके अब मिरर के इनर साइड को हमने क्या कर दिया, इसमें पॉलिश कर दिया, पोल यहाँ पर आपका पोल होता है, ठीक है. तो ऑब्जेक्ट को आप मिरर के फ्रंट में, यानी ये मिरर है इसके फ्रंट में, यहाँ को कहीं भी आप ऑब्जेक्ट को रखो, सबकी इमेज एक ही जैसी बननी है, एक ही जगह बननी है. ओके सो इसमें ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं, इसमें एक ही केस है आपका, ऑब्जेक्ट एट एनी पोर्शन फ्रंट ऑफ द मिरर. कॉनकेव मिरर में तो हमने बहुत सारे केसेस डिस्कस किए थे, 5 या 6 केसेस डिस्कस किए थे, लेकिन इसमें एक ही केस होगा, ऑब्जेक्ट को मिरर के फ्रंट में कहीं पर भी रखें, एक तो केस ही होगा. दूसरा केस बनेगा ऑब्जेक्ट को अगर हम इन्फिनिटी पे रखें, ठीक है, इसमें केवल दो केस आपके बनेंगे. लेट्स आई हैव पुट द ऑब्जेक्ट हेयर, मैं ऑब्जेक्ट को अभी यहाँ पर रखता हूँ, ऑब्जेक्ट को मैं आपके यहाँ पर मैं ऑब्जेक्ट को रख रहा हूँ, ठीक हो गया. तो ऑब्जेक्ट को जब आप यहाँ पर रखेंगे तो ऑब्जेक्ट की इमेज बनाने के लिए आपको दो रेज पास करानी होती है. फर्स्ट विल बी द पैरेलल रे, पहले आपकी यहाँ से पैरेलल रे जाएगी. अब आपको पता है पैरेलल रे क्या होती है, इंसिडेंट होने के बाद क्या हो जाती है, इसको थोड़ा सा मैं और बल्ज कर देता हूँ, ये हो गया कॉन्वेक्स मिरर. ओके तो पैरेलल रे इंसिडेंट जब आपकी होती है तो क्या होता है, ये व्हेन द पैरेलल रे इज इंसिडेंट, सो दे पैरेलल रे जब आपकी इंसिडेंट होंगी तो यहाँ से क्या हो जाएगी, डाइवर्ज हो जाएगी, मीन्स इस डायरेक्शन में निकल जाएगी, ये इस डायरेक्शन में आपकी निकल जाएगी. एंड व्हेन द डाइवर्ज रे प्रोड्यूस बैक दे सीम टू बी कमिंग थ्रू द फोकस, ऐसा लगेगा कि इसको प्रोड्यूस पीछे पे करें तो ये फोकस से होती हुई आपकी निकलेगी. ओके अब इसमें सेकेंड रे पास कराऊंगा मैं, सेकेंड रे आपकी पास होगी जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से
सेंटर ऑफ कर्वेचर से होती हुई निकलेगी, ओके, द रे विल बी सीम टू बी कमिंग फ्रॉम द सेंटर ऑफ कर्वेचर। ऐसा लगेगा कि रे कहाँ से निकल रही है आपकी, सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकल रही है। तो इसमें मैं हल्का सा आपका रे डायग्राम इसमें करूँगा, इसमें इस टाइप से, ओके, ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ठीक है। ये तो आपको कोई रे अगर ऐसी होती है सेंटर ऑफ कर्वेचर की ओर जा रही, तो इसी डायरेक्शन में यहाँ से वापस भी लौट जाती है, ठीक है। सेंटर ऑफ कर्वेचर की ओर गई सीधे, तो इसी डायरेक्शन में वापस भी ये लौट जाती है। और ऐसा लगेगा कि ये दोनों जो रेज, व्हेन द फर्स्ट डाइवर्जेंट रे एंड द सेकेंड वन रे, इसको पीछे को मिला है, तो पीछे को मिला के एक पॉइंट पे कट होती हुई दिखती है आपको यहाँ पर, तो यहीं पर आपकी क्या बनती है, इमेज बनेगी। द इमेज विल बी फॉर्म्ड हेयर, जहाँ पर मीटिंग पॉइंट आपका होता है यहीं पर इमेज बनेगी, ठीक है, ओके। तो ये आपका एक ही रे डायग्राम से बनता है, ठीक है। अब आप इसमें नेचर देख रहे हैं, ऑब्जेक्ट आपका बड़ा है, यहाँ पर छोटा बन गया, हमने इमेज डिमिनिश्ड बन रही है, वर्चुअल बन रही है, क्योंकि सीधा सीधा ऑब्जेक्ट है तो सीधी इमेज ही बन रही है, तो आपकी वर्चुअल इमेज बन रही है। वर्चुअल इमेज हमेशा क्या होती है, वर्चुअल इमेज क्या होती है, हमेशा इरेक्ट, इरेक्ट मीन सीधी होती है, इरेक्ट के बोलो या आप अपराइट बोलो, ठीक है ना। और ये वर्चुअल इमेज बन रही है क्योंकि ये जो रेज है, रेज ऑफ लाइट आफ्टर द डाइवर्जन, जो रे ऑफ लाइट है, क्या होती है, रियल में नहीं मिल रही, रियल में नहीं मिल रही, रियल में मिली होती इन फ्रंट ऑफ द मिरर मिल रही होती ना, तो मिरर के पीछे मिल रही है। इसका मतलब जो इमेज बन रही है आपकी, बिहाइंड द मिरर बन रही है, वर्चुअल बन रही है, वर्चुअल मीन्स बिहाइंड द मिरर, और वर्चुअल मीन्स वास्तव में रेज नहीं मिली, वर्चुअल इमेज बन रही है। तीसरा, इरेक्ट या अपराइट बन रही है, यानी सीधी इमेज बन रही है। और चौथा क्या बन रही है, डिमिनिश बन रहा है, इसको हम बोल सकते हैं पोजिशन एंड नेचर ऑफ द इमेज। तो पोजिशन ऑफ द नेचर ऑफ द इमेज में क्या हो जाएगा, नंबर वन इमेज कहाँ बन रही है आपकी, इमेज फॉर्म्ड बिहाइंड द मिरर, बिहाइंड द मिरर, तो पहला तो ये बन गया। सेकंड केस, इमेज क्या बन रही है आपकी, वर्चुअल इमेज बन रही है क्योंकि रेज वास्तव में रियल में नहीं मिल रही है। एंड थर्ड केस, इरेक्ट इमेज बनेगी, इरेक्ट का मतलब पता है ना, सीधी इमेज, इरेक्ट को हम अपराइट ही बोलते हैं, अपराइट इमेज, ओके। एंड नंबर फोर्थ केस विल बी हेयर, फोर्थ केस में क्या होगा, जो इमेज बनेगी आपकी कैसे बननी है, छोटी साइज की बननी है, लुक हेयर, इमेज आपकी क्या बननी है, डिमिनिश्ड इमेज बननी है, तो यू कैन से डिमिनिश्ड इमेज, डिमिनिश्ड इमेज, ओके। सो दीज वर द नेचर, ओके। नाउ लेट मी डिस्कस द सेकेंड नेचर, सेकेंड केस एयर, व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, कॉन्वेक्स मिरर बनाएंगे सेम ऐसे ही, ठीक है। ये आपका पॉलिस कर लिया है ना, ये आपका पोल हो गया, ये प्रिंसिपल एक्सिस हो गया। अब आपको पता है इन्फिनिटी से केवल कैसी लाइन्स आती है, इन्फिनिटी इवन से बहुत दूर हो गया, इन्फिनिटी से केवल कैसी लाइन्स आएंगी, कैसी रे जाएंगी आपकी, पैरेलल ले जाएंगे, ठीक है। तो आपका फोकस हो जाएगा इस सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो आपको पता है ना इन्फिनिटी से कैसी रे जाती है आपकी, पैरेलल ले जाएंगी, तो पैरेलल रे आपको पता है डाइवर्ज हो जाती है, और डाइवर्ज रे प्रोड्यूस बैक करेंगे तो कहाँ पर मिलती हुई दिखेंगी आपको, फोकस पे। ऐसी एक रेज और निकाल लो यहाँ से, डाइवर्ज हो जाएगी, ये प्रोड्यूस बैक करोगे तो कहाँ पर जाती, फोकस मिलती जाती, ठीक है। तो आप देखो, व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इन्फिनिटी, जब ऑब्जेक्ट आपका इन्फिनिटी में होता है ना, तो जो इमेज बनती है आपकी बिहाइंड द मिरर बनती है, बिहाइंड पीछे मिरर के पीछे बन रही है। दूसरा, कैसी इमेज बन रही है, वर्चुअल इमेज बनेगी क्योंकि रेज वास्तव में नहीं मिल रही है, हम इनको पीछे कर रहे हैं तब मिल रही है रेज, वर्चुअल सॉरी इमेज वर्चुअल बनेगी। साइज़ देखो आप इसमें, पॉइंट साइज बनेगी, छोटी सब बहुत छोटी बन रही, पॉइंट साइज इमेज बनेगी, और डिमिनिश्ड, हाईली डिमिनिश्ड हो गए, ठीक है। तो इसमें आपका नेचर हो जाएगा, तो पहला नेचर क्या है आपका, कॉमन इमेज, इमेज फॉर्म्ड बिहाइंड द मिरर, नंबर वन। नंबर टू, कैसी इमेज बननी है आपकी, वर्चुअल इमेज बननी है क्योंकि रेज वास्तव में नहीं मिल रही है, तो वर्चुअल इमेज बनती है। नंबर थ्री, इरेक्ट इमेज बनेगी, ये भी इरेक्ट मतलब सीधी बनेगी, ठीक है ना, क्योंकि वर्चुअल इमेज हमेशा इरेक्ट होती है, ध्यान रखिएगा, इरेक्ट एंड अपराइट इमेज बनेगी। नंबर फोर्थ विल बी हाईली डिमिनिश्ड इमेज, कैसी इमेज बनेगी, हाईली डिमिनिश्ड, बहुत छोटी, हाईली डिमिनिश्ड, हाईली डिमिनिश्ड बोलो या पॉइंट साइज्ड बोलो, कैसी इमेज बनेगी, पॉइंट साइज्ड इमेज बनेगी, ठीक है। सो दीज वर द केसेस फॉर कॉन्वेक्स मिरर। तो हमने अभी तक एक चीज़ पढ़ी है, हमने पढ़ा कि जो कॉनकेव मिरर होता है, ये सब टाइप की इमेज बनाई थी इसने सारी इमेज बनाई थी, रियल भी बनाई थी, वर्चुअल भी बनाई थी, रियल में बड़ी इमेज, रियल में छोटी इमेज, रियल में सेम साइज़ की इमेज इसने बनाई थी, एंड वर्चुअल में लेकिन एक बात आई थी, वर्चुअल में इसने केवल और केवल कैसी इमेज बनाई थी, डिमिनिश्ड इमेज बनाई थी,
नहीं डिमिनिश नहीं, वर्चुअल में इसने क्या बनाई थी, एनलार्ज्ड इमेज बनाई थी। कैसी इमेज बनाई थी? एनलार्ज्ड इमेज। तो ये थोड़ा इसका आपका रॉन्ग हो गया। इसमें वर्चुअल में जो इमेज बनाएगा कैसे बनाएगा? एनलार्ज्ड, एनलार्ज्ड। तो कॉन्वेक्स कॉनकेव मिरर की खास बात थी, कॉनकेव मिरर फॉर्म्स ऑल टाइप्स ऑफ इमेजेस, सारी टाइप की इमेज बनाता है, रियल भी बनाता है, वर्चुअल भी बनाता है, रियल में बड़ी भी बनाता है, रियल में छोटी भी बनाता है, रियल में सेम साइज का बनाता है, लेकिन वर्चुअल में केवल एक ही टाइप की इमेज बनाता है जो कि क्या बनाता है, एनलार्ज्ड वाली, है ना। लेकिन कॉन्वेक्स मिरर केवल एक टाइप की इमेज बनाता है जो कॉनकेव मिरर नहीं बनाता है। कॉनकेव मिरर कैसी इमेज नहीं बनाता? इरेक्ट एंड एनलार्ज्ड। इरेक्ट का मतलब सीधी इमेज, सीधी में बड़ी इमेज, सॉरी सीधी में छोटी, सही तो लिखा है हमने, एक्सेप्ट डिमिनिश्ड करो इस पर, ठीक है, डिमिनिश्ड। ये वाली इमेज कॉन्वेक्स मिरर नहीं बनाता है, कॉनकेव मिरर नहीं बनाता है, कॉनकेव मिरर सारी इमेज बनाता है, वर्चुअल रियल। वर्चुअल में क्या बनाता है? हमेशा बड़ी इमेज बनाता है वर्चुअल वाली। वर्चुअल में एक इमेज नहीं बनाता, केवल इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड, इस वाली इमेज को नहीं बनाता, बाकी सब इमेजें बनाते हैं। जो ये वाली इमेज को हमारा बनाता है कॉन्वेक्स मिरर। तो कॉन्वेक्स मिरर फॉर्म्स ओनली वर्चुअल एंड डिमिनिश्ड इमेज। कॉन्वेक्स मिरर आपका केवल केवल वर्चुअल मीन सीधी इमेज बनाता है, और डिमिनिश्ड मीन छोटी साइज की इमेज बनाता है, ठीक है। तो ये आपका कॉन्वेक्स मिरर है। तो कॉन्वेक्स मिरर केवल एक टाइप की इमेज बनाता है, जबकि कॉनकेव मिरर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की इमेज आपकी बनाता है। तो यही कारण है कि कॉन्वेक्स मिरर को हम कहाँ लगाते हैं? गाड़ियों के शीशों में भी लगाते हैं, जो बैक रिवर व्यू, सॉरी पीछे का व्यू देखने के लिए आपका उसमें रियर व्यू, पीछे का व्यू देखने के लिए कॉन्वेक्स मिरर लगाया जाता है, वो छोटी इमेज बनाता है। देखो छोटी इमेज बनाएगा तो क्या होगा, सारे के सारे पीछे की सारी गाड़ियाँ आपको दिख जाएंगी, और सीधी बनाता है, वर्चुअल बनाता है ना। तो कॉन्वेक्स मिरर फॉर्म्स वर्चुअल एंड डिमिनिश्ड इमेज, है ना। कॉनकेव मिरर फॉर्म्स ऑल टाइप्स ऑफ इमेज एक्सेप्ट इरेक्ट एंड डिमिनिश्ड, मीन्स जो ये इमेज बना रहा है ना, इरेक्ट मीन्स सीधी और छोटी इमेज नहीं बनाता, जो कि कॉन्वेक्स मिरर बनाता है, ठीक है डियर। सो दैट्स ऑल, नाउ विल सी यू इन द नेक्स्ट लेसन। टिल देन स्टे ट्यून्ड, कीप वॉचिंग मिशन स्कूल। यू आर, थैंक यू।